कुशल में आपका स्वागत है। सुरक्षा। हेलमेट जो सिर का गंभीर चोट से बचाव करता है। चश्मा जो आंखों की रक्षा करता है। हार्नेस अथवा सुरक्षा बेल्ट। रेडियम स्ट्रिप वाला जैकेट हमेशा पहना करें। हाथों की सुरक्षा के लिए हैंड ग्लोव्स यानी दास्ताने पहनना जरूरी है। अंत में पैरों में शूज अथवा जूते पहनना न भूलें। दोस्तों, इस फिल्म में आप प्लम्बिंग कैसे किया जाता है ये सीखेंगे। आज हम प्लम्बिंग और सैनिटरी की फिटिंग देखेंगे। सबसे पहले अंदर बाहर का प्लास्टर पूरा होना जरूरी है। उसके बाद दीवार के ऊपर लाइन आउट करें। अब अपनी फिटिंग कंसील्ड हो तो खाचा बनाइए। खाचा बनाने के बाद वाटर प्रूफिंग का पहला थर दें। उसके बाद WC ट्रैप और आउटलेट को फिक्स करें। अब कंसील्ड पाइप्स फिक्स करें। उसके बाद WC पैन फिक्स करें। अब टेरेस से रेन वाटर पाइपलाइन जोड़ दीजिए। उसके बाद वाटर प्रूफिंग का फिनिशिंग करें। CPVC पाइप फिटिंग। सबसे पहले मेजरमेंट टेप से नाप लेकर जो फिटिंग आपको ज्वाइन करनी है उसमें पाइप कितना अंदर जाता है उसका नाप लेकर मार्किंग करें। हैक्सॉ फ्रेम और ब्लेड से मार्किंग के ऊपर सीधा पाइप कट करें। अब उसके ऊपर जितना पाइप फिटिंग में जाता है उतना सॉल्वेंट लगाना है। सॉल्वेंट लगाते समय ध्यान रखें कि सॉल्वेंट फिटिंग को और पाइप को भी लगाना है। अब सॉल्वेंट हल्का सा सूखने के बाद पाइप और फिटिंग एक दूसरे को जोड़ दें। धन्यवाद।